वनय मंगलहारी द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। सुनहु राम स्वामी सन चलन चातुरी मोरी। प्रभु अजहू मैं पापी अंत काल गति तो। सुनत राम यति कोमल बानी बाली शेष पर सेउ निज पानी। अचल करऊं तनु राखहु प्राणा बालिका सुनु कृपा निधाना। जन्म जन्म मुनि जतनु कराही अंत राम कहियावत नाही। जासु नाम बल शंकर काशी देत सबहि समगति अविनाशी। मम लोचन गोचर सोइयावा बहुरी की प्रभु वश बनहि बनावा। बाली कह रहा है, हे राम जी सुनिए, स्वामी आपसे मेरी चतुराई नहीं चल सकती। हे प्रभु, अंतकाल में आपकी गति शरण पाकर मैं अब भी पापी ही रहा। बाली की अत्यंत कोमल वाणी सुनकर श्री राम जी ने उसके सिर को अपने हाथ से स्पर्श किया और कहा, मैं तुम्हारे शरीर को अचल कर रहा हूं, तुम प्राणों को रखो। बाली ने कहा, हे कृपा निधान सुनिए, मुनिगण जन्म जन्म में प्रत्येक जन्म में अनेकों प्रकार का साधन करते रहते हैं, फिर भी अंतकाल में उन्हें राम नहीं कहना आता, नहीं कह पाते। उनके मुख से राम नाम नहीं निकलता। जिनके नाम के बल से शंकर जी काशी में सबको समान रूप से अविनाशनी गति मुक्ति देते हैं, वह श्री राम जी स्वयं मेरे नेत्रों के सामने आ गए हैं। हे प्रभु, ऐसा संयोग क्या फिर कभी बन पड़ेगा? सो नयन गोचर जासु गुण नित नेति कही सुति गावहीं। जिति पवन मन गो निरस करी मुनि ध्यान कबहू की पावहीं। मोहि जानी अति अभिमान वश प्रभु कहेउ राखु शरीरहि। अस कवन सठ हठि काटि सुर तरु बारी करही बबूरही। सुतियां नेत नेत कहकर निरंतर जिनका गुणगान करती रहती हैं तथा प्राण और मन को जीत कर इंद्रियों को विषयों के रस से सर्वथा निरस बनाकर मुनिगण ध्यान में जिनका कभी किंचिन भी झलक पाते हैं, वे ही प्रभु आप साक्षात मेरे सामने प्रकट हैं। आपने मुझे अत्यंत अभिमान बस जानकर यह कहा कि तुम शरीर रख लो, परंतु ऐसा मूर्ख कौन होगा जो हठपूर्वक कल्प वृक्ष को काटकर उससे बबूर का बाण लगावेगा, अर्थात पूर्ण काम बना देने वाले आपको छोड़कर आपसे इस नश्वर शरीर की रक्षा चाहेगा। अब नाथ करी करुणा बिलो कहूँ देहु जो बर मागऊं। जही जोनि जन्मऊं कर्म वश तह राम पद अनुरागऊं। यह तने मम सम विनय बल कल्याण प्रद प्रभु लीजिए। गही बाह सुर नर नाहयापन दास अंगद कीजिए। हे नाथ, अब मुझ पर दया दृष्टि कीजिए और मैं जो वर मांगता हूँ उसे दीजिए। मैं कर्म बस
जिस योनि में जन्म लूं वहीं श्री राम जी आपके चरणों में प्रेम करूं। हे कल्याणप्रद प्रभु, यह मेरा पुत्र अंगद विनय और बल में मेरे ही समान है, इसे स्वीकार कीजिए। और हे देवता और मनुष्यों के नाथ, बाह पकड़कर इसे अपना दास बनाइए। राम चरत दृढ़ राम मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। राम चरण दृढ़ प्रीति करी, बालिकीन तनु त्याग। सुमन माल जिमि कंठ ते, गिरत न जानई नाग। श्री रामचंद्र जी के चरणों में दृढ़ प्रीत करके बाली ने शरीर को वैसे ही आसानी से त्याग दिया जैसे हाथी अपने गले से फूलों की माला का गिनना न जाने। राम बाल निज धाम पठावा, नगर लोग सब व्याकुल धावा। नाना विधि विलाप कर तारा, छूटे केसन देह समारा। तारा बिकल देख रघुराया, दीन ज्ञान हरि लीनी माया। छित जल पावक गगन समीरा, पंच रचित अति अधम शरीरा। प्रगट सुतनु तो आगे सोआ, जीव नित्य कहीं लगी तुम रोआ। उपजा ज्ञान चरण तब लागी, लेने से परम भगति बर मागे। उमा दारु जो सित की नाई, सबई न चावत राम गोसाई। तब सुग्रीव वही आय सुदीना, मृतक कर्म विधिवत सब कीना। राम कहाय अनुजहि समुझाई, राज देहु सुग्रीव जाई। रघुपति चरण नाई करि माथा, चले सकल प्रेरित रघुनाथा। श्री राम जी ने बाली को अपना धाम दिया। तारा बाली की पत्नी बहुत प्रकार से विलाप करने लगी। तारा को व्याकुल देखकर श्री रघुनाथ जी ने उसे ज्ञान दिया और उसकी माया अज्ञान हर ली। उन्होंने कहा, पृथ्वी जल अग्नि आकाश और वायु, इन 5 तत्वों से यह अत्यंत अधम शरीर रचा गया है। वह शरीर तो प्रत्यक्ष तुम्हारे सामने सोया हुआ है और जीव नित्य है, फिर तुम किसके लिए रो रही हो? जब ज्ञान उत्पन्न हो गया तब वह भगवान के चरणों में लगी और उसने परम भक्ति का वर मांग लिया। शिव जी कहते हैं, हे उमा स्वामी, श्री राम जी सबको कठपुतली की तरह नचाते हैं। तदंतर श्री राम जी ने सुग्रीव को आज्ञा दी और सुग्रीव ने विधि पूर्वक बाली का सब मृतक कर्म किया। तब छोटे भाई लक्ष्मण को भेज के आज्ञा दिया कि जाओ सुग्रीव का राज्य तिलक करो। लक्ष्मण तुरत बुलाए, पुरजन बेप्र समाज। राजुदीन सुग्रीव कह, अंगद कह जुबराज। उमा राम समहित जग माही, गुरु पितु मातु बंधु प्रभु नाई। सुर नर मुनि सब के यह रीति, स्वार्थ लाग करई सब प्रीति। बाली त्रास व्याकुल दिन राति, तन बहु बन चिंता जर छाती। सोई सुग्रीव कीन कपिराऊ, अति कृपाल रघुवीर सुभाऊ। जानत हो अस प्रभु परिहरहि, काहिन विपति जाल नर परहि। पुनि सुग्रीव लीन बोलाई, बहु प्रकार निपनीति सिखाई। कह प्रभु सुन सुग्रीव हरीसा, पुर न जाऊं 10 चारि बरीसा। 10 चारि बरीसा 14 वर्ष। हम अपने गांव को नहीं जाएंगे, अयोध्या नहीं जाएंगे, इसलिए और अभी सीता का खोज करना है। तो
गत ग्रीष्म वर्षा ऋतु आई, रहियों निकट शैल पर छाई। फिर प्रभु ने कहा, हे वानरपति सुग्रीव, सुनो, मैं 14 वर्ष तक गांव बस्ती में नहीं जाऊंगा। ग्रीष्म ऋतु बीतकर वर्षा ऋतु आ गई, अतः मैं यहाँ पास ही पर्वत पर टिका रहूंगा। अंगद सहित करहु तुम राजू, संतत हृदय धरहु मम काजू। जब सुग्रीव भवन फिर आए, राम प्रवर्षन गिरि पर छाए। सुग्रीव को आदेश दिया कि तुम अंगद के सहित अपना राज्य काज देखो, और जब तक वर्षा ऋतु है तब तक मैं इसी पहाड़ पे निवास करूंगा। प्रथम ही देवन गिर गुहा, राख्यउ रुचिर बनाई। राम कृपा निधि कछु दिन वास, करेंगे आई। देवताओं ने सुंदर पहाड़ की रचना कर दिया था, गिर गुहा सुंदर बना दिया था कि प्रभु श्री राम कुछ दिन यहाँ वास करेंगे। सुंदर बन कुसुमित अति शोभा। अब उस वन और पहाड़ और ऋतु की प्रभु सुंदरता का वर्णन करेंगे आगे। सुंदर बन कुसुमित अति शोभा, गुंजत मधुप निकर मधुलोभा। कंद मूल फल पत्र सुहाए, भये बहुत जब ते प्रभु आए। देखि मनोहर शैल अनुपा, रहत अनुज सहित सुर भूपा। मधुकर खग मृग तनु धरि देवा, करहि सिद्ध मुनि प्रभु के सेवा। मंगल रूप भयौ बन तब ते, कीन निवास रमापति जब ते। फटिक शिलायति शुभ्र सुहाई, सुख आसीन तहाँ दो भाई। कहत अनुज सन कथायनेका, भगति बिरति निपनीति विवेका। वर्षा काल मेघ नभ छाए, गरजत लागत परम सुहाए। लक्ष्मण देखु मोर गण, नाचत बारिद पेखी। गृही बिरति रत हर्ष जस, विष्णु भगत कहु देखी। श्री रामचंद्र जी ने कहने लगे, हे लक्ष्मण, देखो मोरों के झुंड बादलों को देखकर नाच रहे हैं, जैसे बैराग में अनुरक्त गृहस्थ किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होते हैं। घन घमंड नभ गरजत घोरा, प्रियाहीन डर पत मन मोरा। घन घमंड गरजत नभ घोरा, प्रियाहीन डर पत मन मोरा। दामिनी दमक रहन घन माही, खल के प्रीति जथा थिर नाही। बरसहि जलद भूमि नियराए, जथा न वही बुध वेद्या पाए। बूधय घात साई गिरि कैसे, खल के बचन संत सहजैसे। धन्य है प्रभु श्री राम और धन्य है गोस्वामी तुलसीदास जी। आकाश में बादल घुमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। प्रिया, सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों में ठहरती नहीं, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती। बादल पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतर कर बरस रहे हैं, जैसे विद्या पाकर विद्वान नम्र हो जाते हैं। बरसहि जलद भूमि नियराए, जथा न वही बुद्धि विद्या पाए। जैसे विद्या पाकर विद्वान नम्र हो जाते हैं, और बूंदों की चोट पर्वत कैसे सह सकते हैं, कैसे सहते हैं, जैसे दुष्ट के वचन संत सहते हैं। क्या उदाहरण है। क्षुद्र नदी भरी चली तो राई, जसु थोरे उधन खलइत राई। भूमि परत भाढ़ा भर पानी, जन जीवहि माया लपटानी। छोटी नदियां भरकर किनारों को तोड़ती हुई चली, जैसे थोड़े धन से दुष्ट इतरा जाते हैं, मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गदला हो जाता है, जैसे शुद्ध जीव के माया लिपट गई हो। समिट समिट जल भरहि तलावा, जिम सदगुण सजन पहियावा।
सरिता जल जल निधि महु जाई, होई अचल जिम जीव हरि पाई। हरित भूमि तृण संकुल, समुझ परई नहीं पंथ। जिमि पाखंड बाधते, गुप्त होई सद ग्रंथ। जल एकत्र होकर तालाब में भर रहा है, जैसे सद्गुण एक एक कर सज्जन के पास चले आते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर हो जाता है, जैसे जीव हरि को पाकर अचल आवागमन से मुक्त हो जाता है। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई। वर्षा ऋतु में पृथ्वी हरी हो जाती है, घास उगाता है, जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते। जैसे पाखंड मत के प्रचार से सदग्रंथ गुप्त लुप्त हो जाते हैं। दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़ै जन बटु समुदाय। न पलो भय बिटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। चारों दिशाओं में मेढकों की ध्वनि ऐसी सुहावनी लगती है, मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हों। अनेकों वृक्ष में नए पत्ते आ गए हैं, जिससे वे ऐसे हरे भरे एवं सुशोभित हो गए हैं, जैसे साधक का मन विवेक ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। अरक जवास पात बिनु भयऊ, जस सुराज खलऊ दम गयऊ। खोजत कतऊ मिलई नहीं धूरी, करई क्रोध जिमि धर्मई दूरी। मदार और जवास बिना पत्ते के हो गए, उनके पत्ते झड़ गए। जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों का उद्यम जाता रहा, उनकी एक भी नहीं चलती, धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती। जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, अर्थात क्रोध का आवेश होने पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता, उसी प्रकार अभी धूल नहीं नजर आ रही है। बारिश में धूल कहां से नजर आएगी। शशि संपन्न सोहमई, कैसी उपकारी के संपत्ति जैसी। निश्चितम घन खद्योत विराजा, जनुदाम बिन कर मिला समाजा। अन्न से युक्त लहलाती हुई खेती से हरी भरी पृथ्वी जैसे सुशोभित हो रही है, जैसे उपकारी पुरुष की संपत्ति रात के घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे हैं, मानो दंभियों का समाज आज उठा हो। महावृष्टि चली फूट कियारी, जिमि स्वतंत्र भय बिगड़ई नारे। कृषि निरावहि चतुर किसाना, जिमि बुध तजहि मोह मद माना। भारी वर्षा से खेतों की क्यारियां फूट चली हैं, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्री बिगड़ जाती है। चतुर किसान खेतों को निरा रहे हैं, उनमें से घास आदि को निकाल कर फेंक रहे हैं, जैसे विद्वान लोग मोह मद और मान का त्याग कर देते हैं। देखियत चक्र बाक बखग नाही, कली पाई जिमि धर्म पराही। ऊसर बरसई तृण नहीं जामा, जिमि हरि जन ही उपजन कामा। विविध जंतु संकुल मही भ्राजा, प्रजा बाढ़ जिमि पाई सुराजा। जहाँ तह रहे पथिक थकी नाना, जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे, जैसे कलयुग को पाकर धर्म भाग जाता है। ऊसर में वर्षा होती है, पर वहां घास तक नहीं उगती, जैसे हरि भक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता। पृथ्वी अनेक तरह के जीवों से भरी हुई उसी तरह शोभायमान है, जैसे सुराज्य पाकर प्रजा की वृद्धि होती है। जहां तहां अनेक पथिक थक कर ठहरे हुए हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियां शिथिल होकर विषयों की ओर जाना छोड़ देती हैं। कबहु प्रबल वह मारुत, जाता मेघ बिलाई। जिमि कपूत के उपजे, कुल धर्म नसाई।
कबहु दिवस मान विणतम, कबहु क प्रगट पतंग, बिन सही उपजई ज्ञान जिमी, पाई कुसंग सुसंग। कभी कभी वायु बड़े जोर से चलने लगती है, वर्षा ऋतु की बात कर रहे हैं प्रभु, जिससे बादल जहां तहां गायब हो जाते हैं। जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के उत्तम धर्म, श्रेष्ठ आचरण नष्ट हो जाते हैं। कभी बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं। जैसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। वर्षा विगत शरद ऋतु आई, लक्ष्मण देखौ परम सुहाई, फूले काश सकल मई छाई, जनु वर्षा कृत प्रगट बुढ़ाई। हे लक्ष्मण देखो, वर्षा बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ गई। फूले हुए काश से सारी पृथ्वी छा गई, मानो वर्षा ऋतु ने काश रूपी सफेद बालों के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। उदित अगस्त्य पंथ जल सोसा, जिमिलो भई सो सही संतोषा, सरिता सर निर्मल जल सोहा, संत हृदय जस गत मद मोहा। अगस्त के तारे ने उदय होकर मार्ग के जल को सोख लिया, जैसे संतोष लोभ को सोख लेता है। नदियां और तालाबों का निर्मल जल ऐसी शोभा पा रहे हैं जैसे मद और मोह से रहित संतों का हृदय। रस रस सूख सरित सर पानी, ममता त्याग करई जिम ज्ञानी, जानि शरद ऋतु खांजन आए, पाई समय जिम सुखित सुहाए। नदी और तालाबों का जल धीरे धीरे सूख रहा है, जैसे ज्ञानी विवेकी पुरुष ममता का त्याग करते हैं। धीरे धीरे ममता का त्याग करते हैं ज्ञानी पुरुष, वैसे वैसे धीरे धीरे जल कम हो रहा है। शरद ऋतु जानकर खंजन पक्षी आ गए, जैसे समय पाकर सुंदर सुखित आ जाते हैं, पुण्य प्रकट हो जाते हैं। पंक नरेनु सोहयसि धरनी, नीति निपुण निप के जसि करनी, जल संकोच विकल भई मीना, अबुध कुटुम्बे जिमि धनहीना। न कीचड़ है न धूल, इससे धरती निर्मल होकर ऐसी शोभा दे रही है जैसे नीति निपुण राजा की करनी। शरद ऋतु का वर्णन कर रहे हैं। जल के कम हो जाने से मछलियां व्याकुल हो रही हैं, जैसे मूर्ख विवेक शून्य कुटुंबी गृहस्थ धन के बिना व्याकुल होता है। बिनु घन निर्मल सोह आकाशा, हरिजन युव परिहरि सब आशा। कहूँ कहूँ